गर्मियों में रेफ्रिजरेटर का 24 घंटे ऑन रहना कैसा है? ये डिपेंड करता है हमारे रेफ्रिजरेटर पर। अगर हमारा रेफ्रिजरेटर पुराना है, ओल्ड है, तो वो 24 घंटे चलेगा तो उसका जो कंप्रेसर है वो जल्द ख़राब हो जाएगा। अगर हमारे रेफ्रिजरेटर का ट्रिपिंग सिस्टम ठीक है, तो हमारा जो रेफ्रिजरेटर है वो ख़राब होने से बच सकता है। क्योंकि अक्सर पुराने रेफ्रिजरेटर के जो ट्रिपिंग सिस्टम होते हैं, थर्मोस्टेट होते हैं, वो ख़राब हो जाते हैं और हमारा रेफ्रिजरेटर 24 घंटे ऑन रहता है, जिसकी वजह से हमारा जो रेफ्रिजरेटर का कंप्रेसर है वो जल्द हीट अप होकर जल जाता है। अगर हम अपने रेफ्रिजरेटर को जलने से बचाना चाहते हैं तो हमें अपने रेफ्रिजरेटर को कुछ घंटे चलाने के बाद बंद कर देना चाहिए। 24 घंटे ऑन रखना हमारे रेफ्रिजरेटर के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक हो सकता है। और अगर आपका रेफ्रिजरेटर न्यू है तो इसे बंद करने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि उनका जो ट्रिपिंग सिस्टम होता है वो ऑटोमेटिक होता है। जो ही आपके रेफ्रिजरेटर की कूलिंग मुकम्मल हो जाती है तो वो आपके रेफ्रिजरेटर के कंप्रेसर को बंद कर देता है।